नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल टेकी दिनेश में। सो गाइज, आज मैं लेकर आया आपके लिए एक अनबॉक्सिंग वीडियो MI के Redmi Note 6 Pro की, और ये है इंडियन रिटेल यूनिट। सो गाइज, जल्दी से इस इंट्रोडक्शन के बाद स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। सब्सक्राइब करें अपना चैनल टेकी दिनेश और दबा दीजिए इस बेल आइकन को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो इस तरह का आपको बॉक्स देखने को मिल जाएगा MI के Redmi Note 6 Pro का। ऊपर आपको इंडियन नंबर 1 स्मार्टफोन की ब्रांडिंग मिल जाएगी। पीछे की तरफ आ जाइए तो आपको यहाँ पे 20 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का ड्यूल सेल्फी कैमरा मिल रहा है। साथ ही में जो इसका जो रियर का कैमरा है वो 12 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल है। और जो इसकी जो आपको स्क्रीन का बता दूं, इसमें आपको 6.26 इंचेस की आपको फुल हाई डेफिनेशन स्क्रीन देखने को मिल रही है 19:9 रेशो में। और साथ ही में इसका आपको 14nm का जो है स्नैपड्रैगन 636 प्रोसेसर मिल रहा है। और जो ये वेरिएंट है 6GB 64GB के साथ है। और इसमें आपको जो है इसका जो बेस वेरिएंट आता है वो 4GB रैम और 64GB इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। तो गाइस, जल्दी से अनबॉक्स करते हैं इस स्मार्टफोन को। सो देखते हैं किस तरह का एक्सपीरियंस रहेगा इस स्मार्टफोन के साथ। देख सकते हैं आप इस तरह का ये व्यू है। इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलता है। जैसा कि Xiaomi जो है अपने स्मार्टफोन में जो है कवर इंक्लूड कर रहा है, तो इसमें भी आपको ये देख सकते हैं ये सिलिकॉन केस कवर मिल जाता है। और क्वालिटी वैसी ही है गाइस बाकी स्मार्टफोन की तरह। और ये कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल है, इसको साइड रख देते हैं। तो इसमें हम देखते हैं, इसमें आपको जो है चार्जर जो देखने को मिल रहा है वो नॉर्मल चार्जर है। 0.2 एम्प का आपको इसमें नॉर्मल चार्जर देखने को मिलता है। और साथ में आपको इसमें जो है USB 2.0 मिल रहा है। Xiaomi को 3.0 कंसीडर करना चाहिए था। और इस तरह का व्यू है, देख सकते हैं। तो इसको हम पील कर देते हैं और इसको पावर ऑन भी कर देंगे। तो जब तक ये स्मार्टफोन पावर ऑन हो रहा है तब तक मैं आपको इसका जो बेसिक ओवरव्यू बता देता हूँ। सामने की तरफ आपको इसमें 6.2 इंचेस का आपको डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। ऊपर आपको दोनों जो है ड्यूल सेल्फी कैमरा देखने को मिलते हैं। साइड में आ जाइए तो आपको वॉल्यूम रखकर पावर ऑन बटन मिल रहा है। बैक साइड में आप देख सकते हैं आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और साथ में जो ड्यूल रियर कैमरास मिल रहे हैं। साथ में इन बिटवीन जो है इसके फ्लैश इनबिल्ट है। और लेफ्ट की तरफ आ जाइए तो आपको इसमें एक हाइब्रिड सिम देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ आएंगे तो हमें एक 3.5mm का जैक अभी भी मिल रहा है इसमें, जो अच्छी बात है। और साथ ही में देख सकते हैं आपको जो है नॉइस कैंसलेशन माइक मिल रहा है। और यहाँ पर आपको एक IR ब्लास्टर मिल रहा है जिसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं कभी अपने टीवी को कंट्रोल करने में। सेटअप अभी कंप्लीट हो रहा है। इसके कवर को हम लगा के देखते हैं किस तरह का फील आता है इसके साथ। और इसको प्लेस कर दिया हमने और सेटअप कंप्लीट। और फ्रेंड, मैंने Redmi Note 5 Pro भी यूज़ किया हुआ है। काफ़ी अच्छा जो स्मार्टफोन था MI की तरफ से, और ये भी कुछ उस तरह से दिखाई दे रहा है। बट हाँ, इसके जो डिस्प्ले में है काफ़ी चेंजेस किए और काफ़ी क्रिस्प सा डिस्प्ले है पहले के मुकाबले। तो फ्रेंड्स, इसका मैं आपको लुक एंड फील बता देता हूँ। मैंने Redmi Note 5 Pro भी यूज़ किया है, तो उसके मुकाबले में जो इसका डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी क्रिस्प है। और जिसमें मैं यूज़ कर रहा हूँ मुझे फील हो रहा है ये यूज़ करते हुए। और जो डिज़ाइन फैक्टर है वो भी काफ़ी अच्छा है। और साथ में आपको देखिए इसमें एक नोच सा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जो काफ़ी अच्छा लगता है। और आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं। और ऊपर की तरफ आपको छोटा सा माइक देखने को मिलता है। और मेरे पास देखिए गाइस ये पोको फ़ोन है और सेम इसी तरह का डिस्प्ले है इसका भी, और देख सकते हैं हम कितना आपको फ़र्क है। तो जल्दी से इसकी कॉन्फ़िगरेशन चेक कर लेते हैं। और देखिए जो आपको इसमें जो स्टोरेज मिल रही है डिवाइस में वो है 52.05 और रिमेनिंग जो है यूटिलाइज है 64GB में। और साथ ही में जो आपको रैम जो मिल रही है 6GB देखने को मिल रही है। और एंड्रॉयड जो मिल रहा है आपको इसमें 8.1.0 मिल रहा है। और साथ में जो MI UI का जो है 9.6.8 जो आपको इसमें स्टेबल जो वर्जन देखने को मिल रहा है। और इसमें भी आप इसे गेस्चर की तरह यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इतना स्वाइप करते हैं तो आपको ये देखिए जो मल्टीटास्किंग ऐप में ले जाता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। जो मेरा पोको फ़ोन है इसमें भी आपको ये चीज़ें अवेलेबल थी और काफ़ी मज़ा आता है जब इसे हम यूज़ करते हैं। और साथ ही में जो इसका जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छा है। और आपको पता ही इसमें जो ड्यूल जो कैमरा यूज़ हुआ है आप देख सकते हैं। तो मैं जल्दी से कैप्चर करूँगा एक फ़ोटो और कितना क्विक है। सो अलाउ करता हूँ। सो सी कितना अच्छा इसमें जो है आपको ये शॉट देखने को मिल रहा है।
और जो इसका फ्रंट का कैमरा भी है वो भी काफ़ी अच्छा है, उसमें आप जो है पोर्ट्रेट अपना कैप्चर कर सकते हैं। सो आप देख सकते हैं मैं इस तरह से कैप्चर कर रहा हूँ, और एक मैं नॉर्मल फ़ोटो भी कैप्चर करके देखूँगा। और देख सकते हैं काफ़ी अच्छी पिक्चर निकल के आती है। MI की जो नोट सीरीज़ है वो काफ़ी अच्छे से सेल होती है इंडियन मार्केट में, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे अच्छे आपको फीचर देखने को मिल जाते हैं। सो अगर आप इंटरेस्टेड इस फ़ोन को परचेज़ करने में, तो मैं इसको आपको बता दूं, इसमें आपको 2 वेरिएंट देखने को मिलते हैं। एक आता है 4GB रैम के साथ और 64 GB इंटरनल स्टोरेज होती है, और उसका जो प्राइस रखा गया 1399, और साथ ही में जो इसका जो 6GB 64GB वाला वेरिएंट है उसका जो प्राइस रखा गया 1599। मैंने इस फ़ोन को परचेज़ करा था ब्लैक फ्राइडे में, उस टाइम ये इंट्रोडक्टरी प्राइस में आ रहा था, इसमें आपको 1000 रुपीज़ ऑफ मिल रहा था, और साथ में 500 रुपीज़ का आपको जो HDFC बैंक डिस्काउंट दे रहा था। सो मुझे ये फ़ोन का जो प्राइस पड़ा है 14500 है, और काफ़ी अच्छा है। मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि अब तक मुझे कोई इशू भी फेस नहीं करना पड़ा है। ये मेरा पोको फ़ोन है, काफ़ी अच्छे से चल रहा है, और मैं काफ़ी इसे यूज़ करता हूँ अच्छे से। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दीजिए, और आपको मेरे चैनल का अगर कंटेंट पसंद आ रहा है तो आपको यहाँ एक लाल बटन दिख रहा है, इसे दबा दीजिए, ये चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा, और आपको इस तरह की और भी फ्यूचर अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो गाइस, तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। जय हिंद दोस्तों।